मैं बस चलाना स्कूल की। अज जिसलै असीं सवेरे आए हैं तो इन्नी फोग इन्नी धुंध पई हुई है भी मतलब कि 20 दी स्पीड नाल गड्डी चलदी पई, अग्गे लभदा कुछ नहीं, लाइटां भी फेल होंदी पियां। तो कहने दा मतलब है भी चलो ये जिन्ने तक अपने धुंध ज़्यादा पैंदी पई है छुट्टियां कीतियां जान स्कूलों च, क्योंकि बड़ा मुश्किल है गड्डियां दा बाहर रोड ते निकलना। इन्ना कि बुरा हाल है, कोई हिसाब नहीं, कोई हादसा हो सकदा किले भी। दो दिन की बारिश तो बाद अज काफ़ी कोहरा पाया। कोहरा पैन नाल काफ़ी सारिया समस्यावां होण डईयां। रोड ते चलना ड्राइव करनी काफ़ी मुश्किल है, विजिबिलिटी लगभग ना दे बराबर है और इस दे वजह नाल ठंड भी काफ़ी वध गई हुई है। इस करके स्कूली बच्चों भी सवेरे काफ़ी दिक्कत हो रही सी।